इजी होममेड चीज़ बस्ट पिज़्ज़ा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे चीज़ बस्ट पिज़्ज़ा, वो भी घर पे एकदम आसान तरीके से। चीज़ बस्ट पिज़्ज़ा बनाने के लिए हमें चाहिए लाल शिमला मिर्च, पीली शिमला मिर्च और हरी शिमला मिर्च, प्याज, गोभी और टमाटर, बटर, ढेर सारा चीज़, नमक, ब्लैक पेपर, शेजवान चटनी, चिली फ्लेक्स, मिक्स हर्ब्स, जिंजर गार्लिक पेस्ट, पिज़्ज़ा बेस और टोमेटो सॉस। तो सबसे पहले हम पिज़्ज़ा की स्टफिंग बना लेंगे। इसमें हम 1 चम्मच ऑयल लेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद सबसे पहले हम प्याज को थोड़ा सा पकाएंगे और अब हम टोमेटो इसमें ऐड करेंगे। ध्यान रहे सारी चीज़ें हल्की सी मिक्स करनी है, ज़्यादा पकाना नहीं है। अब हम हरी, पीली और लाल तीनों शिमला मिर्च डालकर मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें गोभी मिला देंगे। गोभी भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गोभी जल्दी पक जाती है, इसलिए सबसे बाद में उसे डालना है। अब हम इसमें शेजवान चटनी 1 चम्मच डालेंगे, फिर ब्लैक पेपर पाउडर आधा चम्मच, स्वादानुसार नमक और अब अदरक लहसुन की पेस्ट। फिर से एक बार सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। 1 चम्मच टोमेटो सॉस इसमें मिक्स कर देंगे और तुरंत गैस को बंद कर देंगे और फिर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी पिज़्ज़ा की स्टफिंग तो रेडी हो गई। पैन में थोड़ा बटर डाल देंगे और अब हम पिज़्ज़ा की ऊपर वाली बाजू सेक लेंगे, जिस पर हम पूरी अपनी स्टफिंग लगाएंगे, कुछ इस तरह। फिर इस पर टोमेटो सॉस और चीज़ ढेर सारा, और अब हम अपनी स्टफिंग पूरे बेस पे लगाएंगे और ऊपर से चिली फ्लेक्स और मिक्स हर्ब्स। बच्चों के लिए बनाना हो तो चिली फ्लेक्स ना डाला तो भी चलेगा। और अब इसे बेक करना है। तो फिर एक बार पैन में बटर लगाएं, उस पर पिज़्ज़ा बेस धीरे से रखें और पैन को बंद कर दें। 2 मिनट गैस का फ्लेम फुल कर दें और अब पूरे 5 मिनट बाद पिज़्ज़ा रेडी है। निकालकर प्लेट में सजाएं हमारा इजी होममेड चीज़ बस्ट पिज़्ज़ा। थैंक यू।